आज आने वाले राफ्टिंग और ये यार दोस्त और दिखाते हैं आपको पूरा राफ्टिंग ट्रिप बने हुए ब्लॉग में। भाई अच्छा है कि मुझे ले रहे हैं और यहाँ पे मोहित भाई और श्याम ब्रदर। हेलो भाई, कैसा लग रहा है ऋषिकेश में भाई आपको? मुंड मारो सही लग रहा है ना? और ये फिल्म समोसे मजे ले रहा है लगे यहाँ पर चेन। और ये जाए अभी राफ्टिंग। भाई पहली बार जा रहा है भाई आज जरा ना तेरे को गंगा जी में दान कर देंगे भाई। क्यों है कृष्णा? ये रेडी है। हाँ भाई कृष्णा कैसा लग रहा है? शाम भी बड़ा रेडी हो चुका है। तो भाई मिलते हैं, दिखाते हैं आपको क्या क्या सीन होता है राफ्टिंग में। ढंग से दर्ज नीचे बैठ खींच के दर्ज के। सब पहुंच चुके हैं स्टार्टिंग पॉइंट और लौटे हो तो चल। हाँ इसको जैकेट पहना। चलो गाइस चलो चलो। तो सभी लोग लुक इन बैक साइड। ऑल मेंबर कमिंग दिस फर्स्ट रैपिड। दिस रैपिड नेम रिटर्न टू सेंटर। दिस रैपिड नेम सिलाउली गंगे मैया के। गो फॉरवर्ड ऑल, कम ऑन ऑल फॉरवर्ड। लीन योर अपर बॉडी। मैम एक्सक्यूज मी, होल्ड दिस, कम डाउन। कम ऑन कम ऑन कम ऑन। फास्ट फास्ट फास्ट। Next rapid, this rapid name the golf course, big one. लाउडली बोलो गंगे मैया के। भाई कोई भी चिल्लाएगा नहीं रैपिड टाइम में, अभी भी बता रहा हूँ ठीक है? कम ऑन कम ऑन कम ऑन। फास्ट फास्ट फास्ट। स्टॉप, अबे स्टॉप भाई स्टॉप। टीम लुक इन बैक साइड। कैसा लगा रैपिड? लाउडली बोलो गंगा मैया के। हर हर ऑल फॉरवर्ड टीम, ऑल फॉरवर्ड, कम ऑन फॉरवर्ड ऑल। चलाओ चलाओ फॉरवर्ड ऑल, कम ऑन। स्टॉप टीम स्टॉप, रिलैक्स। तुम्हारी वीडियो बना रहा हूँ मैं पहले। चलो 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 कृष्णा चलो चल वही जाने। अरे जज छोड़ रखा है ये एक ना तुम्हारे पर इंस्पायर मार दो बैठे हो यार, बैठो कम टूट जा। चल तो कोई यार तुम्हारे बैग चलिए वीडियो आओ ना चल। चौड़ तो खा रहा है ऐसे चौड़ बैल मैं पकड़े थे चल चल धक्का दिया। 1 2 रेडी है। हेलो ब्रदर, क्या नाम है आपका? मोहित सिंह कैंत्रा। तो कैसा ऐसा एक्सपीरियंस था? मस्त एकदम बिंदास, मजा आ गया मजा। हेलो भाई मित्र, कैसा लगा? अच्छा ब्रो। अच्छा अच्छा जबरदस्ती में तो नहीं बोल रहा? अच्छा वेरी गुड, ऑल द बेस्ट ब्रो। बस मजा आ गया राफ्टिंग करके। आइए आप भी और राफ्टिंग का मजा लीजिए ऋषिकेश में। और आपको करा देगा हमारा आशीष भाई राफ्टिंग। चौथ बेगम
आशीष भाई को सेवा का मौका दिए। पी रहे चाय, ठंड हो गई बल। हाँ श्याम भाई, कैसी लगी आपको राफ्टिंग? ओए इधर आ। जैसे कि हम भूल जाते हैं कि शाम को आ जाओ, दान करना है परम वाली। पर किया नहीं हमने इसको दान। शाम को दान नहीं किया। तो यहाँ पे भैया चाय पी रहे हैं और बहन ने पिलाई हमें चाय बढ़िया। हेलो। ओहो इसको